दोस्तों देखें कैसे इस व्यक्ति ने पुराने गंदे जूतों को अच्छी तरह से साफ किया। फिर यहाँ से ये जूते टूटे हुए थे, वहाँ पर भी उन्हें अच्छा किया, ठीक किया और ऐसे बना दिया कि जैसे पहले कभी भी ये जूते पुराने ना हों। फिर इसके तस्मे भी उसने चेंज कर दिए। आप भी ये सब चीज़ें ट्राई कर सकते हैं और पुराने जूतों को पूरी तरह से नया बना सकते हैं।